अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चिकन पॉपकॉर्न बहुत ही क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही मज़े के बने हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन पॉपकॉर्न। बहुत ही मज़े के, बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनते हैं और बनाना बहुत ही आसान है। तो जल्दी से रेसिपी को फॉलो करते हैं और बनाते हैं चिकन पॉपकॉर्न। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने यहाँ पे 1.5 कप बोनलेस चिकन लिया है और उसको छोटे छोटे पीसेज में मैंने काट लिया है। तो अब हम इसको मैरिनेट कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हमने थोड़ा बड़ा बाउल लिया है, इसमें डालेंगे हम 2 खाने के चम्मच दही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अब इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून सुरख मिर्च। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुरख मिर्च दरदरी। हाफ़ टी स्पून अदरक और लहसुन का पाउडर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1/4 टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और 1 अदद नींबू निचोड़ लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अब हम इसमें चिकन डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे मैरिनेशन के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने लिया है 1 कप मैदा। मैदे को मैंने अच्छी तरह से छान लिया है। इसमें डालेंगे हम हाफ़ टी स्पून नमक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नमक हमारा मिक्स हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसको रख देंगे साइड पे। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन भी हमारा मैरिनेट हो गया है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आधा घंटा हो गया है। तो अब हम चिकन को मैदे में डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1-1 क्यूब्स करके डालेंगे ऐसे। तो अब हम इनको मैदे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा दबा दबा के ऐसे उंगलियों की मदद से। तो अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर से चिकन डालेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पहली कोटिंग जो है वो मुकम्मल हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब हम फिर से 1 कप मैदा जो है वो ले लेंगे दूसरी कोटिंग के लिए और उसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह फिर से हमने 1 कप जो है वो मैदा ले लिया है और उसमें नमक जो है वो हाफ़ टी स्पून डाल लिया है। अब करना यह है कि हमने चिकन जिसको पहली कोटिंग हो चुकी है उसको अब हम पानी में डालेंगे थोड़ा थोड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और पानी लगा के दूसरी कोटिंग कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी अच्छे से निचोड़ के और फिर मैदे में डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और फिर से अच्छे से मैदा लगा लेंगे। शुरू में नरम हाथों से लगाना है और फिर इसको सख्त हाथों से जो है वो दबा दबा के मैदा लगा लेना है ऐसे। तो अब की बार मेरे पास ये छन्नी है तो मैं ये छन्नी में ऐसे डालूँगा और इसे अच्छे से छान लूँगा। ऐसे माशाल्लाह ये देखें हमारा चिकन पॉपकॉर्न माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बन गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हम एक प्लेट में निकालते जाएंगे ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कुकिंग ऑयल जो है वो ज़बरदस्त गर्म हो गया है। तो अब हम चिकन को फ्राई कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आँच जो है वो मीडियम पे ही रखें ताकि अंदर तक चिकन हमारा जो है वो अच्छे से पक जाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह ये देखें हमारा चिकन बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हो गया और कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमारे चिकन पॉपकॉर्न बहुत ही क्रिस्पी बने हैं, बहुत ही मज़े के बने हैं।
अब जरूर ट्राई कीजिएगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो आप लाइक कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। तो इसी दुआ के साथ मुदस्सिर सिद्दीकी को इजाजत दीजिए। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और मजे के चिकन पॉपकॉर्न बना के खाते रहें। अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ऊपर केचप जो है वो डाल देंगे ऐसे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरह से सर्व करें, इंशाल्लाह बहुत ही मज़े का बनता है। अल्हम्दुलिल्लाह। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।